Okay, so the topic which we are going to discuss today, so it's a new chapter, chapter number 5 from your book. So the name of the topic is permutation group. In the previous lecture, we discussed about dihedral group. Today we are going to talk about permutation group. Although when we were discussing the introductory lectures about group theory in the very first week, there I gave you some idea about permutation group, but now I will start from the beginning because there also I just gave you the definition. So today I'll start from the beginning. So let's get started. So firstly, we are going to talk about what is a permutation. So the meaning of the word permutation is, I hope, is clear to everybody. So let's take an example. Say you have a finite set 1, 2, 3. So what do you mean by permutation of this set or the permutation of the elements of this set? So it simply means an operation which, when applied on this set, will change the order. It will rearrange the elements in a different order. So it is like 2, 3, 1. So this is one way we can permute 1, 2, 3. We can write it like 2, 3, 1. There can be other ways. It can be 1, 3, 2. It can be 2, 1, 3. And then you have 3, 1, 2. And 3, 2, 1. And one way is same, means you do not change anything. So you keep the order same, 1, 2, 3. So totally in total, there are these six arrangements which are made out of a set of three elements, right? So this six is actually coming because it is three factorial, and everybody knows that if you have n number of elements, in how many ways you can arrange them in different orders, right? So 1, 2, 3 is different from 2, 3, 1. The elements are still the same, but they're kept in a new order. So that's a permutation of it. So everybody knows that if we have n elements, so we have n factorial ways in which the arrangements can be made. So the total number of permutations for a set of n elements is n factorial. Okay, this is very basic mathematics. This should be clear to everybody, but still, if anybody has any doubt, then you can ask. This is the meaning of the permutation, that is a rearrangement. Anybody has anything to ask? Okay, so that is about it. So these are the six possible ways in which you can arrange these three elements. So you can denote these permutations by operations. So they are actually like functions. They are like mappings. So mathematically speaking, if you want to define a permutation, so a permutation, if I give you the definition, permutation of a set A is basically a function from A to A, because you do not add any new elements, right? Your domain is also the same. Your range of the function is also the same. It's the exactly same set from A to A. And what kind of map it is? It is a 1-1 onto map, right? Why it is 1-1, you can see. Because one element is going to have exactly one pre-image. No two elements can be mapped to the same element. Like if one has been mapped to 2, then the other elements 2 and 3, they cannot be mapped to 2. So each there is a 1 to 1 correspondence, and it is onto, obviously, because the number of elements on both the sides is the same. So, and when it is a 1-1 map and the set is finite and the range and the domain are exactly same set, so it happens to be onto, means there is no element in the range which is left out. जिसका कोई प्री इमेज नहीं है, ऐसा कोई भी एलिमेंट नहीं है. सो एवरी एलिमेंट ऑफ द सेट इज गोइंग टू हैव अ प्री इमेज. सो दिस इज अ बेसिकली अ बाइजेक्टिव मैपिंग फ्रॉम द सेट टू इटसेल्फ, एंड पर्टिकुलरली वी आर गोइंग टू फोकस ऑन अ फाइनाइट सेट. इनफाइनाइट सेट्स के लिए भी वी कैन हैव परम्यूटेशन नोशंस, बट राइट नाउ वी आर जस्ट गोइंग टू फोकस ऑन द फाइनाइट सेट्स ओनली. एंड इन पर्टिकुलरली फाइनाइट सेट भी हम कौन सा लेंगे?
कोई भी फाइनाइट सेट नहीं लेंगे, हम नेचुरल नंबर्स फ्रॉम 1 to n का सेट लेंगे. सो दिस इज अ सेट कंटेनिंग फर्स्ट एन पॉजिटिव इंटीजर्स, और यू कैन से फर्स्ट एन नेचुरल नंबर्स. ओके, सो दीज आर द सेट्स फ्रॉम विच वी आर गोइंग टू क्रिएट मैपिंग्स एंड कॉल देम परम्यूटेशंस. नाउ वी आर गोइंग टू डिफाइन परम्यूटेशन ग्रुप. सो व्हाट डज इट मीन? सो ये जितनी भी परम्यूटेशंस बने, इनका अगर आप एक सेट बना दो, सो सेट ऑफ ऑल परम्यूटेशंस. सो अभी हमने देखा परम्यूटेशंस क्या हैं. बेसिकली दे आर फंक्शंस. जब हम ग्रुप बनाते हैं, ग्रुप डिफाइन करते हैं, तो ग्रुप के कुछ एलिमेंट्स होते हैं. वो एलिमेंट्स नंबर्स भी हो सकते हैं, रियल नंबर्स भी हो सकते हैं, रैशनल्स भी हो सकते हैं, इंटीजर्स भी हो सकते हैं. वो एलिमेंट्स जो है मैट्रिसेस भी हो सकते हैं. वो ग्रुप के एलिमेंट्स सिमिट्रीज भी हो सकती हैं. जैसे हमने डायहेड्रल ग्रुप में देखा था, वी हैड रिफ्लेक्शंस, वी हैड रोटेशंस. सो ग्रुप बनाने के लिए एलिमेंट किसी भी टाइप का हो सकता है. उसके बाद उसको ग्रुप के प्रॉपर्टीज सेटिस्फाई करने हैं. यहाँ पे ग्रुप का जो एलिमेंट है, इट इज लाइक अ फंक्शन. डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस, उनको कलेक्ट करके हम एक सेट बनाएंगे. एंड दोज फंक्शंस आर नथिंग बट दीज बाइजेक्टिव परम्यूटेशंस फ्रॉम अ सेट टू इटसेल्फ. तो इनका जो सारी परम्यूटेशंस का सेट बन जाएगा, दैट इज गोइंग टू फॉर्म अ ग्रुप. पहले हम उसको सेट बनाएंगे, सारी कलेक्ट कर लेंगे, अब वो ग्रुप बनाएगा. सो व्हाट कैन बी द ग्रुप ऑपरेशन? ग्रुप के ऑपरेशन कौन सा होगा? यस, कैन एनीबडी टेल व्हाट ऑपरेशन विल बी देयर? कंपोजिशन यस, इट इज गोइंग टू बी द कंपोजिशन. बिकॉज जब भी हम फंक्शंस की बात कर रहे हैं, हमने फंक्शंस डिफाइन किए हैं, वो फंक्शन एक दूसरे के साथ कैसे ऑपरेट होंगे. मैं ये नहीं कह रही कि फंक्शंस वाले सेट पे हमेशा ही कॉम्पोजिशन ऑपरेशन होता है, बट इट इज इन जनरल. जैसे रियल नंबर्स और इंटीजर्स, उनके साथ हमें पता है मैट्रिसेस के साथ वी हैड एडिशन एंड मल्टीप्लीकेशन. बट फॉर फंक्शंस, फॉर दिस पर्टिकुलरली परम्यूटेशन ग्रुप, वी हैड द ऑपरेशन ऑफ कंपोजिशन. फॉर डायहेड्रल ग्रुप ऑल्सो वी हैड द ऑपरेशन ऑफ कंपोजिशन. वहां पे हमने उसको चलो अलग फॉर्म में डिस्कस किया था, बट हेयर वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द ऑपरेशन इज कंपोजिशन. सो लेट मी राइट दिस इन वर्ड्स. सो वॉट इज द, यू कैन से डेफिनेशन ऑफ परम्यूटेशन ग्रुप? सो द सेट ऑफ ऑल permutations on a finite set A, और वो भी हमने define ही कर दिया है कि ये वाला हम set ले रहे हैं, is a group under composition of functions, means वो operation का नाम जो है composition of functions है. so this forms a group and this group is called permutation group. उस group का नाम क्या है? permutation group, right? तो ये set है A, उसके जितने भी permutations बनेंगे उनका group जो होगा that is called a permutation group, right? so this has a standard notation जो use किया जाता है, conventional notation. this is SN. so SN denotes the permutation group of A, means n एलिमेंट्स का जो ग्रुप बनेगा वो SN होगा. तो परम्यूट करने के लिए मिनिमम कितने एलिमेंट्स चाहिए आपको? व्हाट शुड बी द मिनिमम वैल्यू ऑफ n आई शुड स्टार्ट विद? टू टू, राइट? सो इफ यू टेक n इज इक्वल टू टू, सो यू गेट S2. तो S2 मींस आपका A सेट क्या हो गया? 1 2. तो अब कितने वेज में इसको परम्यूट कर सकते हो, राइट? सो व्हाट आर, सो एक तो हो जाएगा या कि वन, दिस इज वन वे. वन वे इज आइडेंटिटी मैप ऑलवेज जो होगा, दैट वन गोज टू वन, टू गोज टू टू. एंड दूसरा क्या है? वन गोज टू टू, टू गोज टू वन. सो दीज आर द टू पॉसिबल परम्यूटेशंस. इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है? या वन वन पे जाएगा,
बिकॉज अब हम मैपिंग के सेंस में वर्डिंग अपनी जो लैंग्वेज है वो फंक्शन के सेंस में देखेंगे कि हमें इमेजेस फाइंड करनी है बेसिकली एलिमेंट्स की. वन गोज टू वन, टू गोज टू टू, वन गोज टू टू. सो देर आर टू मैप्स बेसिकली, आइडेंटिटी मैप. सो आइडेंटिटी मैप क्या कर रहा है, अब हम नई नोटेशन इंट्रोड्यूस करेंगे विच इज कॉल्ड द मैट्रिक्स नोटेशन. जैसे ऐसे लिखने की बजाय हर बारी, इंस्टेड ऑफ राइटिंग इट लाइक दिस, बिकॉज व्हेन द नंबर ऑफ एलिमेंट्स इज ह्यूज, सो इट्स नॉट यू नो वेरी एस्थेटिक वे ऑफ राइटिंग. सो व्हाट इज द बेस्ट वे ऑफ राइटिंग इज मैट्रिक्स फॉर्म. इट्स एक्चुअली नॉट अ मैट्रिक्स बट इट्स लाइक अ फंक्शनल, यू कैन से टेबुलर फॉर्म, जिसमें टॉप रो में आपका सेट ए के एलिमेंट्स आएंगे एग्जैक्टली ओरिजिनल ऑर्डर में, मीन्स 1, 2, 3, 4, और दूसरी रो में हम उनके इमेजेस लिखते हैं. तो आइडेंटिटी है ये ई. आइडेंटिटी मैप क्या कर रहा है, वन को वन पे लेके जा रहा है, टू को टू पे लेके जा रहा है. तो फर्स्ट में आपकी काइंड ऑफ डोमेन है और सेकेंड में उन एलिमेंट्स की क्या है, इमेजेस हैं. तो ये आइडेंटिटी मैप है, यू कैन से आइडेंटिटी मैप और आइडेंटिटी परम्यूटेशन. इट जस्ट फिक्सेस, this is the word which is used in this context, fixes all elements to themselves jitne bhi honge, right? So this is one permutation of s2 in the group s2. What is another, usko hum kisi bhi notation se denote kar sakte hain. So let me denote it with alpha. So top row mein to domain hi aayega 1 2, bottom mein unke images 2 1. So one goes to two. So one के नीचे आप लिखोगे two. Two goes to one. So two goes to one. So this is the another permutation alpha, whatever it is, right? So अभी आपको पता है कि group में closure भी satisfy होगा. तो closure verify करने के लिए means now you want to verify. देखो जब मैंने definition दी आपको permutation group का, मैंने बोल दिया already आपको बता दिया कि ये जो set बनेगा सारी permutations का ये group बनाएगा. बट नाउ यू वॉन्ट टू मैनुअली वेरीफाई इट. तो आप अलग अलग एग्जाम्पल्स पे इसको वेरीफाई कर सकते हो या जनरली भी वेरीफाई कर सकते हो. तो यहाँ पे वेरीफाई करना बहुत ही आसान है क्योंकि दो ही एलिमेंट्स हैं. सो क्लोजर के लिए आपको आइडेंटिटी से ही मल्टीप्लाई करना है. सो आइडेंटिटी इंटू अल्फा विल बी सेम एज इंटू लिख रही हूँ मैं, बट बेसिकली वो कंपोजिशन ऑपरेशन है. वो सर्कल बनाना कंपोजिशन वाला थोड़ा सा नोटेशनली हमें डिफिकल्ट लगता है. सो इट्स सिंपली आप बुक में देखोगे इट्स रिटन लाइक दिस ऑल्सो. जस्ट आपको लगता है दे आर मल्टीप्लाइड टूगेदर बट यू नो द बेसिक ऑपरेशन इज द कंपोजिशन ऑपरेशन. नाउ इसको यूज कैसे करना है. ई इंटू अल्फा लिखा है तो हाउ डू यू फाइंड. तो बेसिकली नाउ आई एम टेलिंग यू how to multiply or compose two permutations. हम और भी examples करेंगे, अभी ये सिर्फ smallest simplest possible example है, तो I'm explaining you here only. Yeah, so it is applied from right hand side. ये मैंने पहले भी बताया था, जब भी function composition होता है, जब आप f o g x के ऊपर लगाते हो तो पहले g अप्लाई होता है फिर f अप्लाई होता है उसके ऊपर. तो अगर e अल्फा लिखा है तो पहले अल्फा मैप अप्लाई होगा और फिर e अप्लाई होगा. सो इट इज लाइक, अब ऊपर तो आपको डोमेन के ही एलिमेंट्स लिखने हैं, मीन जो ओरिजिनल सेट है 1 2. अब आपको यहाँ पे देखना है कि e इंटू अल्फा की इमेज क्या होगी. तो आप पहले अल्फा को रीड करोगे, वेयर अल्फा इज मैपिंग 1. अल्फा इज मैपिंग 1 to 2. जब 1 से 2 पे आ गए एंड देन यू गो टू आइडेंटिटी, क्योंकि आपको सीधा यहाँ 2 नहीं लिख देना है, आपको फिर ई देखना है कि 2 जो है ई में कहाँ जा रहा है. सो यू गॉट दिस पॉइंट. सो इट्स लाइक अल्फा मैप्स 1 to 2 एंड देन दिस 2 इज हेयर. सो ई मैप्स 2 to 2. सो दैट्स वाई ई इंटू अल्फा मैप्स 1 to 2. यू गॉट दिस. 1 से स्टार्ट होना है, राइट हैंड साइड पे देखना है अल्फा है, तो पहले आप अल्फा की इमेज फाइंड करोगे, फिर जो भी इमेज आएगी उसको अगली फंक्शन में चले जाओगे विच इज आइडेंटिटी. सो 2 मैप्स टू 2 इन आइडेंटिटी. सो ओवरऑल 1 गोज टू 2 एंड देन सिमिलरली आपको 2 का इमेज फाइंड करना है. सो पहले आप अल्फा में जाएंगे. सो 2 गोज टू 1 एंड इन आइडेंटिटी 1 गोज टू 1. सो अल्टीमेटली 2 गोज टू 1. 2 गोज टू 1 इन अल्फा and 1 goes to 1 in identity, so ultimately 2 goes to 1, right? तो ये अल्फा पहले अप्लाई हुआ है फिर ई अप्लाई हुआ है, बट रिजल्टेंट इज ई अल्फा.
वो अलग बात है कि इस पर्टिकुलर एग्जांपल में अल्फा इंटू ई और ई इंटू अल्फा सेम ही आएंगे, बिकॉज ये हमें पता है कि ग्रुप चाहे अबिलियन हो चाहे नॉन अबिलियन हो, आइडेंटिटी के साथ जो ऑपरेशन होता है वो दोनों तरफ से सेम ही आंसर देता है, तो आप ये वेरीफाई कर सकते हो. बट इन जनरल आपको हमेशा राइट से ही पहले अप्लाई करना है उस मैपिंग को. राइट, इज इट क्लियर टू एवरीबॉडी? Yes, is it clear to everybody? Yes, ma'am. Identity हो गया, closure हो गया, तो existence of identity भी हो गया, existence of closure भी हो गया, associativity आप verify कर सकते हो क्योंकि दो ही elements हैं. देखो associativity के लिए mostly हमें तीन elements होते हैं कि A into B into C should be same as A into B, you know the property of associative group की जो property है, तो वो यहाँ पे trivially satisfied हो जाएगी. अब बात आएगी inverse की, कि इनवर्स एग्जिस्ट करना चाहिए, तो एक ही एलिमेंट है जिसका इनवर्स हमें फाइंड करना है. आइडेंटिटी तो खुद का इनवर्स खुद ही होगा, बिकॉज आइडेंटिटी इनटू आइडेंटिटी विल बी आइडेंटिटी, राइट? सो इनवर्सेस की अगर आप बात करोगे तो ये होगा. बट नाउ यू नीड टू टेल मी व्हाट इज द इनवर्स ऑफ दिस, राइट? इसको किसके साथ हम ऑपरेट करें, यू नो इनवर्स का मतलब क्या होता है. अल्फा इंटू बीटा शुड बी आइडेंटिटी, शुड बी बीटा इंटू अल्फा. बीटा इज सेड टू बी अल्फा का इनवर्स इफ दिस हैपन. अब इस ग्रुप में क्लियर ही है कि अल्फा ही खुद का इनवर्स होगा, क्योंकि एक्चुअली देयर इज नो थर्ड एलिमेंट बीटा, कोई और एलिमेंट है ही नहीं है. बट आप इसको एक्चुअली वेरीफाई करके देखोगे, अल्फा इंटू अल्फा करोगे मींस अगर आप 1 2 2 1 1 2 2 1 करोगे, सो सेम ही है, तो आंसर शुड बी आइडेंटिटी, अपने आप आएगा. यू कैन सी इसको राइट से देखना शुरू करना है, पहले राइट वाला एलिमेंट जैसे मैंने अभी एक्सप्लेन किया आपको. सो 1 goes to 2, 2 goes to 1, सो अल्टीमेटली 1 goes to 1, 2 goes to 1, 1 goes to 2, सो अल्टीमेटली 2 goes to 2, सो दिस इज नथिंग बट आइडेंटिटी. सो अल्फा इनटू अल्फा इज एक्टिंग एज आइडेंटिटी, मींस अल्फा इज इट्स ओन इनवर्स इन दिस ग्रुप, राइट? सो ऑल द 4 प्रॉपर्टीज ऑफ ग्रुप इज सैटिस्फाइड, सो दिस फॉर्म्स अ परम्यूटेशन ग्रुप having 2 elements. Is it okay? Shall we move to the next n, right? So usme aapko zyada clarity milegi because isme kam hi elements the. So let's take n is equal to 3. So when you take n is equal to 3, so your set is basically 1 2 3. So as we discussed, how many permutations are going to be there? The number of permutations is going to be 3 factorial, which is 6. In fact, ये सारी 6 की 6 permutations हमने यहाँ list भी करी थी. Starting में मैंने आपको ये example दिया था. तो यही 6 permutations बनेंगे, right? एक identity और बाकी जो हैं different than identity. So if we list them in the this tabular notation, so 1 2 3. So identity is fixing every element. Then the next one I'm calling alpha. So alpha is this one, and then you have different permutations. Let me just write all of them. That what 6 elements will be there. ऑर्डर मैटर नहीं करता है, आप किसी भी ऑर्डर में लिख सकते हो, सारे एलिमेंट्स होने चाहिए वहां पे, राइट? अब दिस इज अल्फा स्क्वायर, मींस इसका अल्फा का स्क्वायर करोगे तो ये वाली मैपिंग आएगी आपके पास. एंड इफ आई कॉल दिस बीटा, सो दिस इज अल्फा बीटा, दिस इज अल्फा स्क्वायर बीटा. सो ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन है. अभी के लिए वी आर जस्ट इंटरेस्टेड कि कौन सी 6 परम्यूटेशंस है, बट ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको बता रही हूँ कि द स्ट्रक्चर ऑफ द एलिमेंट्स इज लाइक दे आर नॉट ई अल्फा बीटा गामा और ए बी सी डी ई. ये 5 डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स नहीं है, क्योंकि आपको पता है क्लोजर है, तो एलिमेंट्स की आपस में जो ऑपरेशन है वो एलिमेंट्स भी वहीं पे होने चाहिए. सो दिस इज नथिंग लाइक अल्फा स्क्वायर. ये आप वेरीफाई कर सकते हो, अल्फा स्क्वायर. लेट मी शो यू. So this is alpha square is 1 2 3 2 3 1 1 2 3 2 3 1. Okay, so upar aap seedha likh lo 1 2 3. So now kahan se start karoge? Right se. 1 goes to 2,
then 2 goes to 3. So 1 ke niche kya aayega? 3. 2 goes to 3. 3 goes to 1. So 2 ke niche aayega 1. 3 goes to 1 and 1 goes to 2. So yahan pe aayega 2. So this is this element jo maine yahan pe likha hai, right? This is nothing but alpha ka square. Okay? तो आप ये मत सोचो कि मैंने सीधा उसको अल्फा स्क्वायर लिख दिया, जो भी अल्फा का स्क्वायर आया वो ये है. एंड सिमिलरली इफ यू कॉल दिस वन एज बीटा एंड दिस इज योर अल्फा, तो अगर आप अल्फा इनटू बीटा करते हो सो यू विल गेट दिस एलिमेंट. ये क्लियर हो गया है सबको कि कैसे ऑपरेट करना है कंपोजिशन. दिस इज द कंपोजिशन. ये अल्फा इंटू अल्फा करके दिखाया है, मैं आपको एक और करके दिखा देती हूँ, अल्फा इंटू बीटा करके दिखा देती हूँ, उसके बाद आई होप इट विल बी क्लियर टू एवरीबडी. So let's do this alpha into beta. So alpha into beta. So alpha is 1, 2, 3, 2, 3, 1. And beta is 1, 2, 3, 1, 3, 2. ठीक है? उनके images देखते हैं. तो जब आपको apply करना है, तब आप right से start करोगे. So 1 goes to 1. फिर यहाँ का 1, ये 1, ये 1. 1 goes to 2. So ultimately 1 goes to 2. फिर आपको 2 का इमेज देखना है, तो 2 यहाँ पे देखोगे, सो 2 गोज टू 3 और यहाँ पे 3 गोज टू 1 है, सो 2, 3 गोज टू 1, 3 गोज टू 2 एंड 2 गोज टू 3, सो 3 गोज टू बेसिकली 3. तो ये एलिमेंट लिखा है 1, 2, 2, 1, 3, 3, 1, 2, 2, 1, 3, 3. तो ये जो है सेम है ये वाला. सो दिस इज अल्फा इंटू बीटा. सिमिलरली आप बीटा इंटू अल्फा करके देख सकते हो, दैट माइट बी सम डिफरेंट एलिमेंट, राइट? इज इट फाइन? इज इट क्लियर कि यही 6 परमुटेशंस बनेंगे और ये इनके सिर्फ एक स्ट्रक्चर लिखने का तरीका है. मीन्स अगर अब इसको मैं लिखूं एस थ्री को, तो एस थ्री इज 1 अल्फा अल्फा स्क्वायर बीटा अल्फा स्क्वायर बीटा, राइट? तो इफ यू रिमेम्बर ये डी थ्री का भी यही स्ट्रक्चर था जो हमने ट्रायंगल की सिमेट्रीज करी थी, 1 ए ए स्क्वायर बी ए बी ए स्क्वायर बी. तो जैसे ए वाज रोटेशन बी वाज अ रिफ्लेक्शन, तो यही वाला ग्रुप था वो. तो इसका सिमिलर सा स्ट्रक्चर है, एस थ्री हैज सिमिलर स्ट्रक्चर. देखो उसका ज्योमेट्रिकल सेंस और है, डायहेड्रल ग्रुप कुछ और कर रहा था, ये ग्रुप कुछ और कर रहा है, बट essentially they are doing same thing if you look at the structure of that group only. But anyways, हमें वो connect करने की अभी ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ S3 समझना है इस time पे, what S3 is doing. आप इनको अलग अलग नाम भी देना चाहते हो तो दे सकते हो, E, alpha 1, alpha 2, alpha 3, alpha 4, alpha 5, and then you can see कि closure law verify करने के लिए कि alpha 1 into alpha 2 जो है वो क्या होगा and so on. Is it clear? Yes, is it clear to everybody? Yes, ma'am. Right? तो अभी हम इसके मैं मतलब I'm leaving it to you. You can verify it your end कि identity के existence तो देखो होएगी, closure भी हो जाएगा क्योंकि मैंने आपको composition करना सिखा दिया है. तो आप किसी भी दो elements को आपस में multiply करके देखोगे compose. So I'm giving you another way, simple way. इसको alpha one बोल दो, इसको alpha two, alpha three. अल्फा 4 एंड अल्फा 5, पांच एलिमेंट्स ये हैं और एक आइडेंटिटी एलिमेंट्स है. तो आप कोई भी ऑपरेशन करके देखो, अल्फा 2 का स्क्वायर करके देख लो, अल्फा 5 इनटू अल्फा 4 करके देख लो, अल्फा 3 इनटू अल्फा 1 करके देख लो, तो कोई भी एलिमेंट्स को आपस में जैसे मर्जी कंपोज करो, जो परमुटेशन आएंगे वो इन्हीं में से आएंगे, इसके अलावा कोई और नहीं होगा. सो उससे आपका क्लोजर वेरीफाई हो जाएगा, एसोसिएटिव वेरीफाई करके देख सकते हो, सेम सेंस में आइडेंटिटी हो गया. इनवर्स के लिए अब आप किसी भी मतलब ऑब्वियसली अगर आपको प्रूव करने पे आ जाए तो आपको इंडिविजुअली सबका इनवर्स निकाल के दिखाना पड़ेगा. बट मैं आपको तो एक एग्जांपल से सिखा देती हूँ कि किसी भी परमुटेशन का इनवर्स निकालते कैसे हैं, हाउ टू कंप्यूट द इनवर्स, राइट? सो इट्स नॉट ऐसे कोई जनरल टेक्निक नहीं है, बट कोई भी एक एग्जाम्पल ले लेते हैं एस थ्री में से ही. सो लेट्स टेक अल्फा. अल्फा है हमारे पास 1, 2, 3, 2, 3, 1. I want to find alpha inverse. So alpha inverse means alpha into alpha inverse should be identity. Obviously ye hona chahiye. So let's use this part. Dono mein se koi bhi use kar lo, what dusra part automatically true ho jayega.
सो अल्फा इनवर्स इनटू अल्फा शुड बी आइडेंटिटी. आइडेंटिटी मुझे पता है क्या है, ये है राइट. अल्फा इनवर्स मुझे नहीं पता बिकॉज वो मैं निकालने की कोशिश कर रही हूँ. अल्फा मुझे पता है इज 1 2 3 2 3 1 शुड बी 1 2 3 1 2 3. सो अब आपको बस वही लॉजिक यूज करना है कि ये अल्फा इनवर्स कुछ ऐसा होगा, ये अल्फा है और ये आइडेंटिटी है. ये अल्फा इनवर्स की इमेजेस नहीं पता है बेसिकली मुझे, ठीक है. ये तो 1 2 3 ही होता है यहाँ पे, बस मुझे ये देखना है ये 1 यहाँ पे कहाँ जा रहा है, 2 कहाँ जा रहा है, 3 कहाँ जा रहा है. तो इट्स इजी, आप ऑपरेट करना शुरू करो. आपके पास राइट हैंड साइड तो इमेज है ही है. जैसे आपको पता है कि 1 goes to 2, तो अल्टीमेटली 1 goes to 1 है क्योंकि आइडेंटिटी है. तो अगर 1 goes to 2 है तो यहाँ पे 2 goes to 1 होना चाहिए, तभी 1 goes to 1 होगा ना. अल्टीमेटली 1 को फिक्स करना है आपने अल्टीमेटली, तो उसका उल्टा कर दो. तो अगर यहाँ 1 to 2 है तो 2 to 1 हो जाएगा. 2 to 3 है तो 3 to 2 हो जाएगा. 3 to 1 है तो 1 to 3 हो जाएगा. इजी, उनके इमेजेस को उल्टा कर देना है. और भी इजी तरीका बताऊंगी आपको, ये तो मैंने लिख के ऐसे बताया ताकि आपको कंपोजिशन से समझ आ जाए, बट नाउ आई विल टेल यू अ वेरी डायरेक्ट वे आल्सो ऑफ डूइंग दैट. इज इट क्लियर टू एवरीबॉडी? आपको फिक्स करना था तो वो जहां लेके जा रहा है उसको दोबारा से वहीं ले जाओ. 1 2 पे जा रहा है तो 2 को दोबारा से 1 पे ले जाओ. 2 3 पे जा रहा है तो 3 को दोबारा से 2 पे ले जाओ. 3 1 पे जा रहा है तो 1 को 3 पे ले जाओ. सो दिस एक्चुअली इज द इनवर्स ऑफ अल्फा. सिमिलरली अब आपने जितने भी एलिमेंट्स ऊपर लिखे हैं, बीटा लिखा है, अल्फा स्क्वायर बीटा लिखा है, उनके इनवर्सेस फाइंड करोगे वो वहीं पे होंगे. सो अब देखना चाहते हो कि ये कौन सा एलिमेंट है. ऑब्वियसली ये आपके ग्रुप में ही है कहीं. 3 1 2 तो 3 1 2 3 1 2 कहाँ गया? अल्फा स्क्वायर जो था वो 3 1 2, तो मीन्स अल्फा का स्क्वायर जो है वो उसका इनवर्स है. एनीवेज तो वो वहीं पे है, क्लोजर जो है उसका सेटिस्फाइड है. इसको डायरेक्टली भी कर सकते हो. सपोज कोई और एलिमेंट लेते हैं, से वी टेक बीटा. बीटा इज 1 2 3 1 3 2. व्हाट विल बी बीटा इनवर्स? राइट, तो बीटा इनवर्स क्या होगा? आई विल टेल यू. सो बीटा इनवर्स इज, अब ये 1 to 1 है तो वो 1 to 1 ही जाएगा. 2 to 3 है, so 3 has to go to 2. 3 to 2 है, so 2 has to go to 3. राइट, उल्टा कर दो बस उसको. या फिर आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, इसका रो और रोज इंटरचेंज कर दो. सो इफ यू इंटरचेंज द रो ऑफ दिस, क्या ऑपरेशन लगाया मैंने? रो इंटरचेंज. बट अब उसको उस फॉर्म में लिखना है, स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड फॉर्म के उनसे परमुटेशन लिखने के, कि ऊपर वाली रो में हम हमेशा सीधे ऑर्डर में लिखते हैं. कौन से ऑर्डर में? 1 2 3. तो दोबारा से रो इंटरचेंज नहीं कर रही हूँ, आई एम जस्ट चेंजिंग द ऑर्डर. सो 1 की इमेज तो 1 ही थी, अब 2 की इमेज 3 है. तो अगर मैंने इनका कॉलम इंटरचेंज किया है बेसिकली, क्योंकि मुझे इसको इधर लिखना था, इसको इधर लिखना था, तो ये भी नीचे भी परम्यूट हो जाएंगे. सो दिस इज द सेम एलिमेंट. सो इनवर्स फाइंड करने के मैंने आपको ट्रिक्स बताए, कि चाहे वो डेफिनेशन लिख के कर लो या फिर ये रो इंटरचेंज कर लो और फिर ऊपर वाली रो में ऑर्डर वही कर दो जो स्टैंडर्ड फिक्स्ड ऑर्डर है नेचुरल नंबर्स का, एंड देन यू विल गेट द इनवर्स ऑफ एनी पर्टिकुलर परम्यूटेशन. या इज इट क्लियर टू यू? प्लीज आस्क इफ एनीबडी हैज एनी डाउट. ये बहुत बेसिक चीजें हैं, आप इनको प्रैक्टिस करोगे आपको तब आएगा. आपको देखने में हो सकता है डिफिकल्ट लग रहा हो कि हाउ आई एम डूइंग दिस, बट वंस यू स्टार्ट डूइंग इट योर सेल्फ एंड ओनली देन यू विल अंडरस्टैंड दिस दैट व्हाट इज हैपनिंग. आई एम स्टिल रिपीटिंग, इफ एनीबडी हैज एनी डाउट देन यू कैन आस्क. Right, so that was the example of S3, and then you can have in general SN. Already told you that SN is having n factorial elements, right? And this is basically, now you can say a non-abelian group. Non-abelian group kyun hoga? Kyunki aap verify kar sakte ho. किसी भी एग्जाम्पल के लिए आप अभी S3 के है तो S3 में वेरीफाई कर सकते हो. आप अल्फा इंटू बीटा करो और बीटा इंटू अल्फा करो,
दे शुड नॉट बी कम आउट टू बी सेम, या किसी भी और दो एलिमेंट्स का आप प्रूव कर दो कंपोजिशन. सो दैट मीन्स अल्फा इंटू बीटा इज नॉट इक्वल्स टू बीटा इंटू अल्फा फॉर ऑल अल्फा बीटा बिलोंगिंग टू एस एन. आइडेंटिटी के साथ तो कम्यूट करते हैं, बट नॉन आइडेंटिटी कोई भी दो एलिमेंट्स लेके देखो तो यू विल ऑलवेज फाइंड जो कम्यूट नहीं करेंगे तो ये नॉन कम्यूटेटिव ग्रुप होगा, नॉन अबेलियन. राइट, सो दिस इज अबाउट इट एंड नाउ वी आर मूविंग टुवर्ड्स द नेक्स्ट नोटेशन विच इज द साइकिल नोटेशन. एक तो ये मैट्रिक्स नोटेशन मैंने इंट्रोड्यूस कर दिया जो परम्यूटेशन को ऐसे लिखा जाता है. दूसरा नोटेशन हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं विच इज ऑल्सो वेरी कॉमनली यूज एक्चुअली इज द साइकिल नोटेशन. तो साइकिल नोटेशन इंट्रोड्यूस करने के लिए फर्स्टली आई विल गिव यू एग्जाम्पल, उसके बाद हम डेफिनेशन करेंगे. ओके, सो लेट्स कंसिडर कोई भी हम सिक्स एलिमेंट्स ले रहे हैं, 1, 2, 3 सपोज सिक्स एलिमेंट्स का परम्यूटेशन, एस सिक्स में से हमने एक एलिमेंट लिया, 2, 1, 4, 6, 5, 3 रैंडमली लिख दिया. ओके, अब इसमें से आपको साइकिल आइडेंटिफाई करनी है. अब साइकिल का मतलब समझते हो कि जो चीज जहां से स्टार्ट हो रही है वहीं पे खत्म हो, तो वो अगर आपने एक पैटर्न बीच में से ढूंढ लिया तो दैट इज वन साइकिल. साइकिल का मतलब यही होता है ना, वेयर इट स्टार्ट्स इट हैज टू एंड देयर ओनली. ओके, इट स्टार्ट्स एट वन सो इट हैज टू एंड एट वन. सो आप वन से स्टार्ट हो जाओ. सो एंड ट्राई टू फिगर आउट कि दोबारा वन कब आएगा. सो लाइक हियर, सो वन गोज टू टू, टू गोज टू वन, सो दैट इज अ साइकिल क्योंकि वन आ गया दोबारा से. आप वन से स्टार्ट कर रहे थे तो वन आ गया, वन गोज टू टू, टू गोज टू वन, सो दिस इज हाउ इट इज रिटन. ये एक साइकिल हो गया. फिर आप आगे नेक्स्ट एलिमेंट पे चले जाओ, थ्री गोज टू फोर, फोर गोज टू सिक्स, एंड देन सिक्स गोज टू थ्री. मैं ऑर्डर में नहीं चल रही हूँ, मैं इमेज वाइज चल रही हूँ. राइट, फाइव, आप सोचोगे फाइव क्यों नहीं आया, बिकॉज यू सी थ्री गोज टू फोर, फिर फोर पे जाना है, फोर गोज टू सिक्स, फिर सिक्स पे जाना है, सिक्स गोज टू थ्री, सो थ्री फिर से आ गया. आप थ्री से स्टार्ट हुए थे और थ्री आपके पास आ गया है, सो दैट कम्प्लीट्स वन साइकिल. सो क्या बना, थ्री फोर सिक्स, और लास्ट में बचा क्या, फाइव गोज टू फाइव. अब ये फाइव ऐसे लिखना ऑप्शनल है क्योंकि वो एक ही एलिमेंट का जो साइकिल होता है उसको लिखो चाहे ना लिखो वो अंडरस्टूड हो जाएगा कि जिस भी एलिमेंट को आपने नहीं कवर किया दैट ऑब्वियसली कि वो एलिमेंट क्या हो रहा है, फिक्स है, उसका कोई भी साइकिल नहीं बन रहा है. तो अगर इस सेम इंफॉर्मेशन को मैं ऐसे लिखना चाहती हूँ, वन टू थ्री फोर सिक्स, और फाइव कहीं भी मेंशन नहीं करती हूँ, सो क्लियर है कि अच्छा ये एक ऐसे परम्यूटेशन को डिनोट कर रहा है जिसमें फाइव क्या हो रहा है, फिक्स हो रहा है. राइट, सो और भी कन्वीनियंट नोटेशन है, वन टू थ्री फोर सिक्स, मतलब अगर आपका ऑब्वियसली एस नाइन तक, एस नाइन तक आप ये वाली नोटेशन यूज कर सकते हो क्योंकि जैसे ही एस टेन या एस इलेवन होगा तो उसमें टू टू डिजिट्स वाले नंबर आ जाएंगे, फिर कंफ्यूजन होगा कि ये वन टू है कि ट्वेल्व है. राइट, तब आप कॉमाज आपको डालने ही पड़ेंगे, बट अदरवाइज आप विदाउट कॉमाज भी लिख सकते हो. सो इट्स अंडरस्टूड ये वन टू टू, टू टू वन है, ये थ्री टू फोर, फोर टू सिक्स, और सिक्स टू थ्री है. दिस इज हाउ यू हैव टू रीड इट. तो दोबारा से अगर मैं बोलूं कि साइकिल से फिर से परम्यूटेशन पे चले जाओ तो आपको लिखना आना चाहिए. तो आपको पता चल जाएगा कि छह एलिमेंट्स हैं. अब यहाँ पे दिख रहा है कि आप कहोगे कि पांच एलिमेंट्स हैं, बट दैट्स अंडरस्टूड कि फाइव भी इन्वॉल्व है. तो आपको साइकिल से दोबारा परम्यूटेशन कैसे लिखना है वो भी मैं बता रही हूँ. सो इट्स ईजी टू रीड अगेन, वन टू, so that means one or two cycle बना रहे हैं. so one goes to two, two goes to one, three four six, three goes to four, four goes to six, six goes to three, तभी उनका एक cycle बना. और five के बारे में कुछ नहीं आया, means five is fixed. so this is a cycle notation of the permutation. so वो नया कोई group नहीं है, नया कोई element नहीं है, same element को एक different तरीके से represent करने का तरीका है, and this notation is called cycle notation. So if I give you now definition of a cycle, so basically you can say it's an M cycle, right? An expression of the form A1, A2, A3 up to AM is called a cycle
sorry, of length m, or this is also known as m cycle, right? A m kuch bhi, jaise this one for example, agar upar wala example hai, so this is a 2 cycle and this 3, 4, 6 is a 3 cycle. और हो सकता है कि कोई पूरी की पूरी परम्यूटेशन ही साइकिल हो, जैसे टू गिव यू अनदर एग्जांपल, जैसे 1, 2, 3, 4, 5, 6 हो सकता है, जैसे S6 में है, मींस आप S6 में हो, और तो ये जो है इज अ 6 साइकिल, सो 6 साइकिल, तो इसका मैं अगर एलिमेंट बनाऊं, सो व्हाट एक्चुअली इज हैपनिंग, 1 goes to 2, 2 goes to 3, 3 goes to 4, 4 goes to 5, 5 goes to 6, 6 goes to 1. So that means iska further cycle mein breakdown nahi hai. Ye pura ka pura cycle is covering all the elements of the set, the finite set, that is 6 elements. So that means agar aap Sn mein ho, if you are in a group Sn, so m is less than equal to n, तो उसमें जो आपको cycles मिलेंगे वो maximum length of cycle obviously group के order की ही होगी, degree की होगी, which is n. yeah, is it clear to everybody? yes ma'am. और उसके बाद आता है हमारे पास कि cycles को multiply कैसे करना है, तो cycles को multiply करने का वही तरीका है कि आप जैसे permutations को multiply करते हो. सो परम्यूटेशन मीन्स, मैं आपको देखो बता भी सकती हूँ वैसे तो कि साइकिल नोटेशन में ही मल्टीप्लीकेशन कैसे की जाती है, बट एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम आई डोंट वॉन्ट टू कन्फ्यूज यू. तो अभी के लिए अगर आपको दो साइकिल्स को आपस में मल्टीप्लाई करना है, मान लो एक अल्फा है और एक बीटा है, तो बेस्ट वे इज आप उसको परम्यूटेशन फॉर्म में लिखो, जैसे ये है, परम्यूटेशन फॉर्म में लिखो एंड देन यू डू द मल्टीप्लीकेशन जैसे हमने ऊपर किया है. तो पहले आप जब परम्यूटेशन वाले मल्टीप्लीकेशन में बिल्कुल 100% कॉन्फिडेंट हो जाओगे कि आप सही कर रहे हो, देन वी कैन लर्न कि साइकिल में डायरेक्टली कैसे करते हैं. मतलब उसका इतना यूजेज नहीं है, सो आई डोंट वांट टू कंफ्यूज यू विद दैट कि साइकिल लिखा हुआ है और डायरेक्टली उसको कैसे हमने वो करना है. वो आप इवेंचुअली सीख लोगे जब आप क्लियर हो जाओगे बिल्कुल परम्यूटेशन वाली कंपोजिशन से. तो ये साइकिल नोटेशन हमने इंट्रोड्यूस किया है एंड देन यू हैव द अनदर वर्ड हियर term, you can say disjoint cycles. Now you should know the meaning of disjoint cycles. So the cycles having no elements in common. Are disjoint cycles. जैसे हमने ऊपर लिखे थे जो ये अल्फा की एग्जाम्पल दिया था, तो ये 1, 2 और 3, 4, 6 क्योंकि उनमें कोई भी कॉमन एलिमेंट्स नहीं है, 1 और 2 इधर कोई भी इंटरसेक्शन नहीं है, ये अलग एलिमेंट्स हैं, ये अलग एलिमेंट्स हैं, सो दैट इज नोन एज, दोज साइकल्स आर नोन एज डिसजॉइंट, राइट. अब ये कहाँ से आया, बिकॉज मैं आपको समझा देती हूँ नॉन डिसजॉइंट कब होंगे. जैसे सपोज आपके पास S8 है, उसमें एक एलिमेंट है 1, 3, 2, 7, 4, 5, 6 और से दूसरा एलिमेंट है बीटा विच इज 1, 2, 3, 7, 6, 4, 8, राइट. तो यहाँ पे इफ यू लुक एट 1, 3, 2, 7, 4, 5, 6 ये तीनों आपस में क्या है, डिसजॉइंट, और ये दोनों भी आपस में क्या है, डिसजॉइंट. बट इफ आई डू अल्फा इंटू बीटा, if I do alpha into beta, इनके multiplication करती हूँ, so it is like this. मतलब cycle form में अगर हम इसको multiply करते हैं, तब मैंने लिखना है कि what is alpha into beta, so आप ऐसे answer लिख सकते हो, उसको simplify नहीं करो. so ये भी obviously it is one of the elements, क्योंकि closure तो है ही है ना, तो it is going to be one of the permutations of S8. बट ये जो एक्सप्रेशन है, दिस इज एक्सप्रेस्ड एज प्रोडक्ट ऑफ नॉन डिसजॉइंट साइकल्स. यू सी अल्फा बीटा के इंडिविजुअली डिसजॉइंट है, बट जब मैंने अल्फा इंटू बीटा किया, जैसे ये 1, 3 है, ये 1, 2, 3, 7 है, ये नॉन डिसजॉइंट है,
you can see they do have common elements, one or three common are ye 4 5 6 hai ye 6 4 8 hai, they are non disjoint. To एक परम्यूटेशन को रिप्रेजेंट करने के अलग अलग तरीके हैं. तो जो सबसे पहले हमने सीखा साइकिल फॉर्म में, दैट इज अ रिप्रेजेंटेशन इन द फॉर्म ऑफ डिसजॉइंट साइकिल्स, एंड दिस इज ऑल्सो अ रिप्रेजेंटेशन. जैसे आप प्रोडक्ट से लेके आ रहे हो तो दैट इज अ नॉन डिसजॉइंट रिप्रेजेंटेशन. बट हम एक थ्योरम करेंगे जिसमें प्रूव होगा कि एवरी परम्यूटेशन कैन एक्चुअली बी एक्सप्रेस्ड एज डिसजॉइंट साइकिल्स. तो क्योंकि अगर आप यहाँ पे भी देख सकते हो, इसको आप सिंप्लीफाई करो. Like now, how you are going to simplify this? Simplify means आप इसको product को solve कर लो. तो आप बिल्कुल right से start हो जाओ. बिल्कुल right से start हो गए तो वही, again I'm not going to tell you directly. आप इसको permutation form में लिखो तो आपको पता चल जाएगा कि alpha into beta कैसे mapping कर रहे हैं. जैसे alpha is 1 2 3 4 5 6 7 8 and this is beta 1 2 3 4 5 6 7 8. Yeah, alpha is having cycle 1 3, so 1 3 3 1, 2 7, so 2 7 7 2, 4 5 6, so 4 to 5 5 to 6 6 to 4. और 8 के बारे में कुछ नहीं है तो 8 is fixed. What is beta? ये beta है 1 2 3 7, so 1 to 2 2 to 3 3 to 7 7 to 1, 6 4 8, so 6 to 4, 4 to 8 and 8 to 6, 6 4 8, उसी order में जाना है आपको. तो 6 to 4, 4 to 8, 8 to 6, और 5 के बारे में कोई information नहीं है, so 5 is fixed. So this is how alpha and beta in the permutation form. तो अब आप finally answer निकालना चाहते हो, so as I told you, right से start करोगे, so 1 goes to 2, 2 goes to 7, so 7 आ गया. 2 goes to 3, तो 3 goes to 1, 3 goes to 7, 7 goes to 2, 4 is to 8, 8 goes to 8, 5 is to 5, 5 goes to 6, 6 to 4, 4 to 5, 7 to 1, 1 to 3, 8 to 6, 6 to 4. सो ये आपका प्रोडक्ट करके आया अल्फा इंटू बीटा. अब इसको आप मुझे बताओ क्विकली, साइकिल्स क्या है इसमें? टेल मी द फर्स्ट साइकिल. 1 7 3 2 1, हाँ मतलब ऑब्वियसली 1 7 3 2, वो 1 वहां पे आ जाएगा. सो 1 goes to 7, 7 goes to 3, 3 goes to 2, 2 goes to 1 अगेन. सो दिस इज द फर्स्ट साइकिल 1 7 3 2. रिमेम्बर ये ऑर्डर इंपॉर्टेंट है, ये 1 3 7 2 लिखोगे तो गलत हो जाएगा, राइट? अब 2 तो आ गया, then 4 8 will be another cycle and 5 6 will be another. 2 भी आ गया, 3 भी आ गया, तो 4 से स्टार्ट करोगे तो 4 8 8 4, सो दैट इज सिंपली अ 2 साइकिल 4 8. और अब 4 भी आ गया तो 5 6 6 5, या सो 5 6, सारे एलिमेंट्स कवर हो गए हैं हमारे, 8 के 8 एलिमेंट्स कवर हो गए हैं, या सो दिस इज द, नाउ दिस इज डिसजॉइंट साइकिल. Disjoint cycle representation. That means जो मैंने आपको सबसे पहले तरीका सिखाया है कि permutations से cycling group, sorry, I should not call it cyclic group. Permutation से जब आप cycle form लिखते हो, so वो जो representation आएगी, that is always going to be disjoint, and वो ही useful है. अब वो क्यों useful है? इसके लिए theorems हैं, results हैं, जो हम बाद में discuss करेंगे, which will come in the next lecture. बट मेक श्योर यू आर क्लियर अबाउट ऑल दीज थिंग्स. साइकिल से परम्यूटेशन लिखना, परम्यूटेशन से साइकिल लिखना, परम्यूटेशन को आपस में मल्टीप्लाई करना, परम्यूटेशन के इनवर्सेस फाइंड करना, दीज ऑल थिंग्स यू शुड बी वेरी मच गुड एट, अगर आप इसको डिटेल में और समझना चाहते हो तो. सो दैट्स ऑल अबाउट परम्यूटेशन ग्रुप्स फॉर टूडे, बिकॉज नेक्स्ट कमिंग अप इज द थ्योरम्स, सो आई विल बी टेकिंग अप दैट नेक्स्ट टाइम. So we have 1 to 2 minutes. In case anybody has any doubt, please ask. किसी को कोई भी doubt है तो आप पूछ सकते हो. ये मैंने गैलियन से start किया है, गैलियन book से, chapter number 5 है, वहां से directly you can connect. और मैं ये बता रही हूँ, इसको प्लीज आप रेगुलरली साथ के साथ प्रैक्टिस करो, क्योंकि ये चीजें फिर बहुत कंफ्यूजिंग लगती हैं अगर आप
बाद में ट्राई करोगे इंडिपेंडेंटली उसको करना, सो यू मे गेट कंफ्यूज. सो बेटर वे इज यू ट्राई एवरीथिंग योर सेल्फ. ओके, सो इफ नो डाउट्स देन यू कैन स्टॉप.